देश साडा है, असि इस देश के वासी हां। जे तुहाडी दस्तार ते कोई हथ पावे, दस्तार तो उपर कुछ नहीं। मौके सही चाहे वो ऑफिसर होवे चाहे कोई भी होवे, विचों पाड़ के सुट दो, कोई लिहाज नहीं करना। ये सानू सिखाउंदे कानून, तुसी हाथ ते नहीं लैना। साड़ी मां दी इज्जत नूं तुसी हाथ पाओ ते तुहाडे कान नूं असी चढ़दे करिए। साड़ी बाप दी पग नूं तुसी हाथ पाओ ते तुसी कानून दी कार्रवाई नूं बुला लैंदा। असी जमीनी बंदे हां, सोचण ते कर जांदे हां। तुहाडे कोल नूं होंदियां होणियां, साडे कोल नूं होंदियां, पुलिस मुल्ले दी मुलाजमत नूं वी हो जांदियां। कोई गल नहीं, पर ए थोड़ी है। तुसी लेडी सरपंच नो जिस नूं असी कहिंदे आं इस देश बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ, किथे बेटी पढ़ाओगे ते किथे बेटी बचाओगे? तुहाडे घर च मावां हन, तुहाडे घर च भैणां हन, ते अपनी सरकार नूं गल दसो, मैं उस जमीन दा मालक हां जिस जमीन दे पछतरां ने ते लोकां दे खून पछेरे दी कमाई करके अज सरकारां नूं अन्न खिलारे हन, ते सरकारां धूप दी नींद विच सुतियां हन। ते तुहाडे बदौलत जगाना चाहुंदियां हन। अपने सिख वीरां नूं बेनती करना, तुहाडे हाल च एक गल कीती सी, गोली मार दे लगे ना खड़ा ते इतने छड़ी मारा। जे कैप्टन वर्गे बंदिआं नूं, जे कैप्टन साहब वर्गे बंदिआं दी पग लाई जाई ते फिर तुहानूं सुखो ते अपील करना, ओह असर ते मुक ते जिन्ना नहीं जाना चाहिए।
ਅੱਜ ਉਹ ਪੀਸਫੁੱਲ ਦਿਖ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਕਿ ਉਹ ਪੀਸਫੁੱਲ ਹੈਗਾ। ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਡੀ ਡੀ ਡੀ ਸੀ ਮੈਡਮ ਨਾਲ ਬਦਤਮੀਜ਼ੀ ਹੋਈ, ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਵੀ ਸਰ ਦੀ ਸਪੋਰਟ ਕੀਤੀ। ਐਸ ਐਚ ਓ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਫੇਵਰੇਟ ਸੀ, ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਹਾਂ ਅਗਰ ਮਾਵਾਂ ਇਹਦੇ ਜਵਾਨ ਪੁੱਤ ਜੰਮਣ ਨਾ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦਾ ਨਾਂ ਹੀ ਕੁਛ ਹੋਰ ਹੋ ਜੇ। ਅਸੀਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਬੋਲਦੇ ਸੀ। ਦੋ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ 18 ਮਿੰਟ ਕਰੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਆ, ਮੈਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਸੀ ਇਹ 6.5 ਫੁੱਟ ਦਾ ਬੰਦਾ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਕਾਲ ਬਣ ਕੇ ਆਊਗਾ। ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਇੱਥੇ ਸਰਪੰਚ ਦੀ ਲੜਾਈ ਹੋਈ, ਸਰਪੰਚ ਆਪਣੇ ਲੋਕਾਂ ਕਰਕੇ ਅੱਗੇ ਖੜਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਮਾਰਨਾ ਮੇਰੀ ਜਨਤਾ ਨੂੰ ਸੀ, ਮਾਰਨਾ ਮੇਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸੀ, ਹੱਥ ਮੇਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਾੜ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਪਾੜ ਦਿੱਤਾ। ਜਦ ਤੱਕ ਸਰਪੰਚ ਜਿੰਦਾ, ਬੇਸ਼ੱਕ ਉਹ ਤਰੇਵੇ ਦਾ, ਬੇਸ਼ੱਕ ਉਹ ਮਚੇਲ ਦਾ, ਬੇਸ਼ੱਕ ਉਹ ਕਿਸੇ ਵੀ ਪੰਚਾਇਤ ਦਾ, ਉਹ ਆਪਣੀ ਜਨਤਾ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚਣ ਦਿੰਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਦੁੱਖ। ਅਗਰ ਉਸ ਸਰਪੰਚ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਦੁੱਖ ਦੰਦ ਪਤਾ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਪਹਿਲਾਂ ਮੇਰੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਵੀਰ ਇੱਥੇ ਆਏ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਆ। ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਸਟੋਰੀ ਨਹੀਂ ਦੱਸੂੰਗੀ, ਤੁਸੀਂ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਸਭ ਦੇਖਿਆ, ਬੜੀ ਡਿਟੇਲ ਨਾਲ ਨਿੱਕੀ ਨਿੱਕੀ ਗੱਲ ਅਸੀਂ ਦੱਸੀ ਆ ਕਿ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇਹ ਹੋਇਆ। ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਇਹੋ ਕਿ ਅਫਸਰਾਂ ਨੂੰ ਹੌਸਲਾ ਕਿੱਥੋਂ ਮਿਲਦਾ, ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਦਾ ਹੱਥ ਹੈਗਾ ਸਿਰ ਤੇ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ? ਜਵਾਬ ਤਾਂ ਉਹ ਹੈਗਾ, ਹੱਥ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ? ਜੇ ਹੱਥ ਨਾ ਹੋਵੇ ਬੰਦਾ ਇੱਡੀ ਔਕਾਤ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦਾ ਕਿਸੇ ਦੇ ਹੱਥ ਪਾ ਲਏ। ਉਹਨਾਂ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਸਾਡਾ ਐਸ ਐਚ ਓ ਤਰੇਵਾ ਸਰਪੰਚ ਨਾਲ ਇਹ ਬਦਤਮੀਜ਼ੀ ਕਰ ਗਿਆ। ਅਜੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਲਈ ਸਲਾਹ ਬਣਾ ਰਹੇ ਸੀ, ਅਸੀਂ 10 ਸਰਪੰਚ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਐਸ ਐਚ ਓ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਪੁੱਛਾਂਗੇ ਬਈ ਸਾਡੇ ਸਰਪੰਚ ਨਾਲ ਇਹ ਧੱਕਾ ਕਿਉਂ ਕੀਤਾ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਅਜੇ ਪੁੱਛਣਾ ਸੀ, ਪੁੱਛਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ। ਸਰ ਇੱਕ ਮੈਂ ਓਪਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਜ ਗੱਲ ਦੱਸ ਦਿੰਦੀ ਹਾਂ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਐਫ ਆਈ ਆਰ ਤਾਂ ਲਗਾ ਲਈ, 7 ਧਾਰਾ ਲੱਗੀਆਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ, ਵੈਪਨ ਦੀ ਲੱਗੀ, ਬਦਤਮੀਜ਼ੀ ਦੀ ਲੱਗੀ, ਰੋਡ ਬਲੋਕ ਦੀ ਲੱਗੀ, ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਧਾਰਾ ਲਾ ਲਈਆਂ। ਪਰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਭੁੱਲ ਗਏ, ਪੁਰਾਣੇ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਖਤਮ ਹੋ ਗਏ, ਇਹ ਨਵੀਂ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਆ, ਡਿਜੀਟਲ ਇੰਡੀਆ, ਝੂਠ ਫੜਿਆ ਜਾਂਦਾ ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਮਾਰ ਲਓ। ਇੱਕ ਪ੍ਰੀ ਪਲਾਨ ਸੀ, ਪ੍ਰੀ ਪਲਾਨ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੀ, ਵਿਦਨ ਮਿੰਟ ਐਫ ਆਈ ਆਰ ਦਰਜ ਕੀਤਾ ਹੋ ਸਕਦੀ ਆ। ਕਹਿੰਦੇ 3:30 ਵਜੇ ਸਾਨੂੰ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਮਿਲੀ ਆ, ਰੋਡ ਬਲੋਕ ਹੋਇਆ, 3:57 ਮਿੰਟ ਤੇ ਪਹਿਲਾਂ ਬੰਦਾ ਫੜਿਆ ਵਿਪਨ ਸ਼ਰਮਾ। ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖੀ ਆ, ਉੱਥੇ ਸੀਸੀਟੀਵੀ ਕੈਮਰਾ ਲੱਗੇ ਸੀ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਤਾ। ਅਸੀਂ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਤੋਂ ਬੋਲਿਆ ਸੀ ਸਸਪੈਂਡ ਕਰ ਦਿਓ, ਸਸਪੈਂਡ ਤੇ ਬੜੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਨਾਰਾਜ਼ਗੀ ਜਤਾਈ ਕਿ ਸਸਪੈਂਡ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਡਿਸਮਿਸ ਫਰੋਮ ਸਰਵਿਸ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਡਿਸਮਿਸ ਫਰੋਮ ਸਰਵਿਸ ਤਾਂ ਕਰੋਗੇ, ਪਰ ਇੱਕ ਜੀ ਦੱਸ ਦੇਣੀ ਜਿਹੜਾ ਪਰਚਾ ਲੱਗਾ ਉਹ ਵਾਪਸ ਕਿਤਨਾ ਹੋਊਗਾ, ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ। ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿਖ ਰਿਹਾ ਸਾਡਾ ਐਸ ਐਚ ਓ ਝੂਠਾ, ਅੱਜ ਉਹ ਆਪਣੇ ਅਫਸਰ ਨੂੰ ਬਚਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪ੍ਰੋਟੈਕਟ ਸ਼ੀਟ ਜਿਹੜੀ ਅੱਗੇ ਲਗਾ ਰੱਖੀ ਐਸ ਐਚ ਓ ਦੇ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ, ਹੱਥ ਜੋੜ ਰਿਹਾ ਅਮੀਆ ਬਿਸ਼ਨਾ ਨਵਾਂ ਸ਼ਹਿਰ ਮੀਰਾ ਸਾਹਿਬ
मैं सारे साथ मेरा नमस्कार सत श्री अकाल सलाम अलैकुम करना है साथियों। अज मेरी गल सुनी लो, बोली ने शबन सिंह सिंह कैप्टन सरदार इन्हें भी मारिया और बादशाह जे बो फुकिया इन्हें थाने छुट्टी गई है। ओद मेरे कने कार सिंह सुरजीत सिंह कन्ने आए आप चले तो अपने मौका मैं अपने आप च बड़ा उंगा लगा भाई पंचायतें को बड़ी पावर है ते मैं सरपंच मही के आखना नहीं यार मैं पूछना ही मैं गया ते किंदा सर पी एस ओ हा सॉरी सी आई डी का मैं बलबीर जी पूछया ते मैं क्या बलबीर जी ये गल हुई है पता मार दे तो कोई बोलिया हो गई अफसर आ बिलियन आइए कोई गुंडा होंगे उत्तरा कोरिया का ये ताना सामने मैं आखिया भाई आखिर आज तरह दिशा मैं इधर ही चलिया वो इधर ही आया मैं पता लग गया भाई ये पूरे अपने रूम च आई है उन्हें अपनी जी पूरी दात ही उन्हें क्या ठोकी हुई उन्हें मैं कोई कख नहीं पूछा एक लफ्ज नहीं पूछा मैं सोच है कोई पूछ नहीं लगता शराब पीना मैं बिल्ली ला मैं कोई डाकू मैं जनता की सेवा करना जनता एक एक बच्चे की पूछ लो साहब मैं तुम्हें पिछले मगर मगर पिता रहा मैं भला तो अग्रोल करके मैं भी इंजे कोई मेरे बन शैल मैं क्या सलाथी साहब जदू मिगी कर लेकिन सलाथी साहब ने आखिया भाई उन्हें मेरी कलासी ही छड़ा इन्हें मिगी बड़ा प्यार दिता मैंने प्यो का दर्जा दे दिता ता करिए कि मैं तुम्हें बुलाया सर इस करिए सन 1993 को लगे उसे मैं 18 साल ला हा मैं फैक्ट्री के बच्चे इन्हें कन्ने के चलिया तो मेरी उम्र होगी जी तो इन्हें मैं बड़ा तरीके चलाया मैं इन जगह कैदे कानून के चले ना तो अज सलाके साहब बड़ा दुख होया और मेरी जिंदगी बड़ा दुख होया इन्हें इं मही मारिया मारिया छुट्टी जा उठे अगर तक शुभमजीत सिंह उत्साह डाने जगह तू कि मर्जी है तू आयो मेरे पिछले एक और कैप्टन कैप्टन के गुंडा ने फड़ लिया सारे एक बेचारा ब्राह्मण फड़ लिया साढ़े और भाई दूसरी यह है कि उसकी इंक्वायरी होगी उस इंक्वायरी में वो उसके खिलाफ क्या सस्पेंशन भी होगी बाकी की कार्रवाई भी इसलिए मैं आपसे ये कहना चाहता हूं सर जिस तरह से इन सरपंचों पंचों के साथ सर बदतमीजी हुई है तो सर अभी तक सर इस तरह अफसर पर कोई अभी तक कोई एक्शन नहीं लिया गया। देखिए जो पंचों सरपंचों के जहां पे जो वारदात हुई है उसके खिलाफ पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन ने काम शुरू किया है यहां के एसएचओ को हटाया गया है और नया एसएचओ आपका यहां पे आ गया है और उसके खिलाफ इंक्वायरी इनिशिएट की गई है जल्दी ही इंक्वायरी जो है वो कम्प्लीट होगी उसके खिलाफ एक्शन होगा। तो क्या सर पंचों और पंचों को क्या यकीन होगा कि उनके साथ देखिए मैंने पहले ही कहा ये इलेक्टेड बॉडीज के लोग हैं कोई भी सरपंच हो कोई भी हमारा जहां का रहने वाला गरीब से गरीब आदमी हो पुलिस का काम है उसकी बात को सुनना उसकी बात को मुश्किलात को हल करना ये पुलिस वालों का काम है। आइंदा के लिए जो भी यहां आएगा उसको भी मालूम होगा कि ये नरिये के लोग इतने कम नहीं है उनको भी मालूम होगा कि आइंदा के लिए किसी के साथ किस किस्म की बातमीजी की जाती है जिसने की है उसको सजा भुगतना पड़ेगी।